दोस्तों अगर आपके भी फ़ोन में ये प्रॉब्लम आ रहा है कि वीडियो तो चल रही है लेकिन आवाज़ आ ही नहीं रही है, मतलब गाना प्ले हो रहा है लेकिन उसमें से साउंड आ ही नहीं रहा है। अगर आपके भी फ़ोन में कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है तो इस वीडियो का आप पूरा कंप्लीट देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको सबसे आसान तरीके से बताऊंगा कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। इस वीडियो में आपको 3 तरीका बताया हूँ, तीनों तरीका को आपको अपने फ़ोन में करना होगा, तभी जा करके आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो ज़्यादा फालतू की बातें ना करते हुए वीडियो करते हैं शुरू। तो देखो, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए सबसे पहला तरीका क्या है, इसको आप ध्यान से देखो। उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने फोन के पावर बटन को कुछ सेकंड के लिए टैप करके रखना है। तो जैसे ही आप अपने फोन के पावर बटन को कुछ सेकंड के लिए टैप करके रखोगे तो रखने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। देखो, मैं एक बात मैं आपको पहले ही बताता हूँ। देखो, मेरा फोन है OnePlus का, तो अगर आपका भी फोन OnePlus का होगा तो कुछ इस तरह का इंटरफेस शो कर रहा होगा, या फिर Realme का होगा तो भी कुछ इस तरह का ऐसा शो कर रहा होगा। हो सकता है आपका फोन कोई दूसरा कंपनी का हो, Vivo हो, Samsung हो, Oppo हो, या कोई दूसरी कंपनी का हो। तो देखो, आप में इस तरीके का शो नहीं करें, लेकिन मैं जो अभी आपको बताने वाला हूँ वो सभी के फोन में रहता है। ठीक है, आपको करना क्या होगा, आपको अपने फोन को यहाँ पे देखो, अगर मैं अपने फोन को पावर ऑफ करना चाहूंगा तो मैं इसको नीचे के लिए स्क्रॉल करूंगा। ठीक है, और अगर मैं चाहूंगा अपने फोन को रीस्टार्ट करने के लिए तो मैं ऊपर के लिए स्क्रॉल करूंगा। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, आपको अपने फोन में देख करके अपने फोन को जिस तरीके से रीस्टार्ट करते हो, आपको अपने फोन को रीस्टार्ट कर लेना है। ठीक है, तो जैसे आप अपने फोन को रीस्टार्ट करोगे, रीस्टार्ट करने के बाद होगा क्या कि आपका ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा। ठीक है, 20% यहीं पे प्रॉब्लम ये ठीक हो जाएगा। जैसे आप रीस्टार्ट करोगे, रीस्टार्ट करने के बाद जैसे ही फोन आपका ऑन होगा, उसके बाद अगर आप कोई वीडियो प्ले करोगे तो आवाज आना शुरू हो जाएगा। हो सकता ना आए, अगर नहीं आएगा तो दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ। अगर आ जाए तो भी आप दूसरा तरीका देखो, क्योंकि ये जो पहला तरीका है ये तत्काल ठीक हो गया, लेकिन फिर भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। अगर आप चाहते हो इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ठीक करना तो आप दूसरा तरीका को फॉलो करो। ठीक है, तो देखो दूसरा तरीका क्या है, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले आपको अपने फोन के सेटिंग को करना होगा ओपन। तो आपके फोन में जहाँ पे भी सेटिंग है, सिंपल अपने फोन के सेटिंग को कर लो ओपन। तो हम अपने फोन के सेटिंग करते हैं ओपन, आप भी अपने फोन के सेटिंग को कर लो ओपन। ओपन जैसे ही करोगे, करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। तो अब देखो, यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे के लिए स्क्रॉल करना और नीचे के लिए स्क्रॉल करना है, स्क्रॉल करते जाना है और नीचे के लिए स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल जैसे ही करोगे, करने के बाद यहाँ पे देखो एक बटन आपको शो कर रहा होगा, देखो यहाँ पे सिस्टम एंड अपडेट का। तो आपको क्या करना होगा, सिंपल आपको खोज करके सिस्टम एंड अपडेट, इस पे आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। तो देखो, अब आपको क्या करना होगा, आपको जो है ना थोड़ा सा ऊपर के लिए स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे देखो यहाँ पे लिखा होगा बैकअप एंड रिसेट। ठीक है, तो सिंपल आपको बैकअप एंड रिसेट पे क्लिक करना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे देखो रिसेट फोन का बटन शो कर जाएगा, सिंपल रिसेट फोन के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। एक बात मैं आपको बताया था, थोड़ा सा बैक करके और थोड़ा सा बैक कर लेता हूँ। हो सकता है आपके फोन में जो सिस्टम एंड जो अपडेट का बटन है ये आप में हो सकता है शो ही ना करे। तब आप क्या करोगे, क्योंकि देखो मेरा फोन OnePlus का, हो सकता है आपका फोन कोई दूसरा कंपनी का हो, तो आप में हो सकता है कि यहाँ पे आपको शो ही ना करे, सिस्टम एंड अपडेट का बटन शो ही नहीं करे। तो आप क्या करोगे, देखो आपको उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको सबसे थोड़ी नीचे के लिए स्क्रॉल करना है और यहाँ पे देखो सर्च का बटन यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा। ठीक है, तो ये सर्च का बटन सभी के फोन में होता है। तो सिंपल आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है। क्या सर्च करना है, यहाँ पे आपको सर्च करना है रिसेट फोन। ठीक है, आपको सिंपल RESET, ठीक है, रिसेट, उसके RESET फोन आपको लिख करके आपको सर्च कर देना। तो देखो मैं यहाँ पे रिसेट फोन जैसे लिखा हूँ तो यहाँ पे पहला ऑप्शन आ चुका है। सिंपल आपको रिसेट फोन सर्च करके रिसेट फोन पे यहाँ पे जो बटन आएगा, सिंपल इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली आप इस ऑप्शन पे चले आओगे। ठीक है, यहाँ पे आपको 3 बटन शो कर होंगे। पहला देखो यहाँ पे रिसेट नेटवर्क एंड ब्लूटूथ सेटिंग। ठीक है, नीचे में देखो लिखा होगा रिसेट वाईफाई ब्लूटूथ एंड मोबाइल नेटवर्क सेटिंग्स लिखा रहा है। ठीक है, पहला बटन अगर आप इस पे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद इससे होगा क्या, आपके फोन का जो नेटवर्क है वो सेटिंग इसका रिसेट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद 2 नंबर में देखो यहाँ पे लिखा है रीसेट ऑल सेटिंग। तो जैसे आप इस पे क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद आपके फोन का सेटिंग रीसेट होगा और साथ साथ यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग भी रीसेट हो जाएगा। अगर आप इस पे क्लिक करते हो 2 नंबर में रीसेट ऑल सेटिंग का जो बटन है, इस पे क्लिक कर देते हो। ठीक है, एक बात मैं आपको पहले ही बता देता हूँ डिस्क्लेमर, कि आपको इस पे नहीं क्लिक करना है। देखो यहाँ पे इरेजर ऑल डाटा का जो बटन शो कर रहा है, इस पे आपको बिल्कुल भी क्लिक नहीं करना है। आपको ध्यान में रखना है कि इस पे क्लिक नहीं करना है। इस पे जैसे ही क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपका फोन का A to Z डाटा जो होगा वो क्लियर हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। ठीक, तो आपको इस पे क्लिक नहीं करना है। आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखो रिसेट ऑल सेटिंग का जो बटन शो कर रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। आपको अपने फोन में खोजना है रिसेट ऑल सेटिंग्स का बटन कहाँ है, सिंपल आपको रिसेट ऑल सेटिंग्स के बटन पे क्लिक करना है। अगर नहीं मिल रहा है, जो सिंपल सेटिंग में जो सर्च का बटन है वहीं पे आप सर्च करो रिसेट ऑल सेटिंग्स। तो जैसे ही सर्च करोगे, सर्च करने के बाद आपको ये बटन शो कर जाएंगे आपके फोन में। सिंपल आपको रिसेट ऑल सेटिंग्स के बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने फोन का स्क्रीन का जो भी पासवर्ड वो देना है। ठीक है, तो हम अपने फोन स्क्रीन का पासवर्ड देते हैं। आप अपने फोन
फोन स्क्रीन का पासवर्ड दो, उसके बाद कुछ इस तरह का बटन शो करेगा। तो आपको क्या करना होगा, यहाँ पे रीसेट का बटन शो कर जाएगा, सिंपल आपको रीसेट के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक जैसे करोगे करने के बाद आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। 90% आपका प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे ये आपको कर लेना। अगर आपका अभी भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो मैं आपको तीसरा तरीका बताता हूँ, उसके तीसरा तरीका का आपको फॉलो करना है। तीसरा तरीका क्या है, अगर आप यहाँ पे अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो भी आप तीसरा तरीका देख लो, क्योंकि तीसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपके फोन के स्पीकर में पानी या कोई भी कचरा चला गया कुछ भी तो वो जो है निकल जाएगा, ठीक है। तो देखो तीसरा तरीका के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने फोन के क्रोम ऐप को करना होगा ओपन, ठीक है। हम अपने फोन के क्रोम ऐप को करते हैं ओपन जैसे करोगे करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे। तो अब देखो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको सर्च करना है। यहाँ देखो सर्च का बटन तो करेगा, सिंपल आपको यहाँ पे सर्च करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, सर्च करते हैं। सर्च में क्या सर्च करना है, आपको यहाँ पे लिखना है फिक्स माई स्पीकर, ठीक है। FIX फिक्स माई स्पीकर लिख के सर्च करना है। तो देखो यहाँ पे फिक्स माई स्पीकर का बटन यहाँ पे आ चुका है। फर्स्ट में ही हम इस पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आ जाओगे तो यहाँ पे देखो फर्स्ट लिंक जो शो करेगा फिक्स माई स्पीकर का, सिंपल आपको इसी पे क्लिक करना है। क्लिक जैसे करोगे करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे कुछ इस तरह का बटन शो कर रहा होगा, तो आपको क्या करना होगा, बस आपको इसी पे क्लिक करना है। मैं ऊपर के लिए स्क्रॉल कर दिखाता हूँ, देखो यहाँ पे कुछ इस तरह का बटन शो करेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने से होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। इस पे क्लिक करने से एक साउंड का आवाज सुनाई देगा, ठीक है। वो आवाज जो है ना, आपके आवाज को इसको ओपन कर लेना है और देखो यहाँ पे आपको अपने वॉल्यूम को यहाँ पे फुल कर देना है, इसको आपको फुल कर देना है। मैं आपको आवाज सुना करके भी दिखाता हूँ कैसी किस तरह का आवाज यहाँ पे निकलता है, मैं आपको सुनाता हूँ। देखो कुछ इस तरह का आवाज आपको सुनाई देगा, ठीक है। इस पे जैसे क्लिक करोगे, इस पे आपको क्लिक करके आपको अपने फोन के साउंड को फुल कर देना है और 2 से 3 मिनट तक इसको प्ले करके रखना है। जैसे आप 2 से 3 मिनट तक प्ले करके रखोगे तो आपके फोन में जो भी कचरा गया होगा या फिर पानी गया होगा वो निकल जाएगा। अगर आप ये तीनों तरीका को फॉलो किए हो तब पर भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपके फोन के अंदर में कोई प्रॉब्लम है। हो सकता है स्पीकर का कोई तार छूट गया होगा या फिर आपका फोन का स्पीकर ही खराब हो गया होगा। तो आपको क्या करना होगा, किसी दुकानदार होंगे उसके पास आपको जाना, अपने फोन को लेकर के रिपेयर करवा लेना है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो आई होप कि यह वीडियो आपको अच्छी लगेगी। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, ठीक है। अगर आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया होगा तो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर लेना, ठीक है। तो मिलते हैं कोई और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।